अच्छा भाई विक्की क्या कर रहा है वो? भाई मंदा चल रहा था, बेल खा रहा था। बेल? हाँ भाई। ये तो यहाँ तो थोड़ी दिक्कत है ना भाई, हमारे बाग मत है। भाई थोड़ी सी है, कहीं तो खाने का मन लगा मुझे तो। अरे तो भाई खराब खा रहा, तो एक तरफ तो खराब हो रही है। खराब नहीं हुए, तेरे देखने में फर्क है। देखने में तो नहीं पड़ा। अन्नी देख, हाँ देख, देख का लाल पड़ी बिल्कुल अंदर से। डाल पड़ी, चेक कर लूँ मैं? नहीं चेक करने में मरना साफ था। और ये मुझे दिखा नहीं दो। नहीं भाई, दिक्कत थोड़ी हो। या फिर मुझे दे दे भाई। ओ ये मार दूंगा मैं भाई चल चलना का दिया काम, ये तो देनी पड़ेगी।